क्या हो गया तुम्हें? हाँ, क्या हो गया है? खाना नहीं मिला आज? खाना नहीं मिला है? क्यों नहीं मिला भाई? पूछो, खाना क्यों नहीं दिया? बादाम खा रहे इसलिए खाना नहीं मिला तुमको? खाना नहीं दिया भैया को आज, मेरे बच्चे को? कह दो रंजीत भैया खाना दे दो, भूखे मारोगे क्या मुझे? हाँ,